हैप्पी बर्थडे मेरी जान। थैंक यू, पर मेरा गिफ्ट कहाँ है? केक कटने से पहले तेरा गिफ्ट तेरे हाथ में। चलो ठीक है, पर हैप्पी बर्थडे तक काम नहीं चलने का। 2 प्यार भरी लाइन सुनानी पड़ेंगी आपको मेरे लिए। जिस पल खुदा ने तुझे बनाया होगा, हजारों साल देखा, लाखों साल निहारा होगा, और एक बार जरूर सोचा होगा, अबे यार यो बना तो दिया, पर यो है क्या?